अस्सलाम दोस्तों, वेलकम टू परदेसी फैमिली। तो आज ना हम मौजूद हैं लेक व्यू पार्क में और हम ना दोस्तों के साथ ना ये बोट टूर करेंगे। तो आपने ना हमारे साथ ही रहना है, फुल वीडियो वॉच करनी है और नज़ारे एंजॉय करते रहें। पीछे देखो। मैं पकड़ लेता हूँ। ठीक है, ठीक। इधर होना सामान दरमियान में बैठ दरमियान में नहीं थी। ओ भाई यहाँ तो मुश्किल बैठ। यार मैंने अभी पाँव रखा है एक साइड पे। आखिरकार हम लोग बैठ गए कश्ती में। ओ पीछे देखो। मजाक ना करो। मैं आपके साथ आ जाऊँ। इधर रुको ना मेरे साथ। आपके साथ इधर रुको आगे। बैलेंस नहीं इधर है दो जगह है, लड़कियां दे तीन नहीं 4 जगह है। कौन आ रहा है हमारे साथ? नहीं रहा तो ये क्या है? ये तुम्हारी अजीब सी चीज। मैं फिक्र उसी दे अफ्रीकन। मैं ठीक हूँ। निकाले वाला ज़्यादा नहीं बैलेंस करना उधर। अच्छा, कौन सा लेक है ये? रावल लेक। ये जी लेक व्यू है। और कौन सा है ये लेक? रावल लेक। रावल लेक नहीं है ये? ये ध्यान भाई अपना मोबाइल निकाल रहे हैं और अभी ये वीडियो कोशिश करेंगे। और अभी ये जो है जैकेट नहीं है और इसको नहीं तैरना तो यह बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। बिल्कुल। ये GoPro 11 का दिख रहा है? 9 है। 9। इधर देखो सब, इधर देखो। आपको ब्लर ही आ रहा है। यो ब्रो, स्माइल करो। देखिए हमारे फैन है। पानी अंदर ना है, पानी अंदर ना है। अब बच गए। यार फोन मेरा गिर गया ना, मुझे अभी डर लग रहा है। जैसे पानी नहीं है, चलो ना पानी इतना साफ सुथरा। पूछो मगरमच्छ होते हैं इधर या नहीं? पूछो ना, पूछो भाई से। भाई मगरमच्छ होते हैं इधर? मगरमच्छ कोई मछली से मछली है खाली। कोई बड़ी है कोई बड़ी भी है, छोटी भी है, मिक्स। शार्क है? वो हमजा ज़्यादा ही बिजी हो। अच्छा, ये रास्ते में ना हमारी बोट ना बंद हो गई है तो अच्छा भाई क्या फंस गए हैं ये समुंदर में? जी बस करो।
वो देखिए ना, सिर्फ थोड़ा ही दूर जाना था, चंद मीटर, और आगे तुर्की का बॉर्डर है, वो बस अच्छा, क्रॉस अच्छा। करना है। भाई बॉर्डर से तो ले जाओ, आप वापस ले जाओ। ये क्या जा रहा है, ये देखो मगरमच्छ। इतना गंदा पानी उड़ाई हुई है, देखो पानी। दोस्तों हम ना बाकी ना इधर ना हम फंस गए हुए हैं, देख रहे हैं। तो क्या भाई पेट्रोल ख़त्म हो गया है? खान भाई पेट्रोल कितनी देर में आ रहा है जी? कितनी देर में पेट्रोल आ रहा है? यार 2-3 मिनट तो लगेगा। 2-3 मिनट तो हमें हो गए हैं। अच्छा चलें अभी हम पाकिस्तानी 2-3 मिनट के एक्सपोर्ट कर रहे हैं, घंटा गुजर जाए। पेट्रोल एक्सपोर्ट कर रहे हैं ना, बाहर से मंगवा के। ये देख लें, इधर हम ना अब ना कोई आएगा पेट्रोल दे डालेगा तो फिर हम ना आगे जा सकेंगे वापस। कुत्ता आ गया। ये देखें, मैं चिराग मार देनी। कितने की आती है भाई हमें फंसा के आप ड्रिंक पी रहे हो। ड्रिंक पी किधर है? ये ले भाई पास। अच्छा ये लो। कराची से आता है। अच्छा भाई थैंक यू, आपने हमारी जान बचा दी है आज। पीछे करो। अच्छा भाई आप बोले सब्सक्राइब टू परदेसी फैमिली। सब्सक्राइब टू परदेसी फैमिली। बस थैंक यू भाई, ठीक है। आप कभी कराची जाइएगा, मार दे। वो पता नहीं 10 यार लकड़ी यूज हुई है तो 10 लाख लकड़ी तो हो गया 10 लाख की। 10 करोड़ का एक छोटा सा बैरी जहाज होता है। नहीं यार, तो यार फाइनली वो हमें पेट्रोल उन्होंने दे दिया है। उसके अंदर बने। अच्छा कैसा रहा एक्सपीरियंस? गुस्सा नहीं करना। वेरी बैड गिरा देते हैं। टाइम वेस्ट हुआ अल्लाह तो नहीं यार, वही दूसरे नु कहने लगे ऐसी वही वो छापर सट्टे होने आपको बोतल में सट्टी जा। ना फेंक ना, बोतल फिर काम आ जाएगी। वेखो कानून ड्रामा के साड़ी काम आ मांग जाएगी बोतल। ये काम की चीजें उठा के होती अंदर हैं, ये नहीं रखो। फेंकनी यार। दूसरा ही मछलियों के लिए इस्तेमाल। तो जाके बास्केट में फेंक देना पार्क में। दोस्तों हम फिर दोबारा फंस गए हैं पानी के अंदर। अब क्या हो गया भाई? यार हर चीज का मजाक है ना। मछली आ गई थी। अच्छा नहीं क्या हुआ है वैसे? नहीं हर चीज का मजाक फंस है। गया। अच्छा अच्छा कोई कपड़ा फंस गया था। इसकी वजह से पंखा जाम हो गया। अच्छा अब फिर से स्टार्ट करेंगे। फिर से पहले उसको रिपेयर किया जाएगा, निकाला जाएगा, उसके बाद फिर और भाईजान सानों किसी और कश्ती से बिठा दो। ये जो आ रही है ना, इसमें बिठाएं भाई, फिट लग रही। वो बस्ती ठीक है। वो जरा लड़का ना होती तो जाके ना मैं ए जड़ा ये देख लें इनकी भी ना हमारी हेल्प करने के लिए बोट ना फंस गई है पानी में। तो ये ना अफगानिस्तान से आए हुए हैं। ओए, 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 ओए। किस्मत ऐसे है। हाँ किस्मत ही ऐसी है, हमारी भी किस्मत ही ऐसी है। सेफ्टी जैकेट पहने, हमने तो किसी ने पहना हुआ। जो उनको हमने पेट्रोल सप्लाई कर दिया है, यही था हमारा काम। वो तो फ्री हो गए, हम फंसे हुए हैं अफगानिस्तान से।
अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली हम पहुंच गए अपनी मंजिल पे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि 2-3 दफ़ा हम ना पानी के अंदर दरमियान में फंस गए थे। एक दफ़ा तो पेट्रोल ख़त्म हो गया था, दूसरी दफ़ा ना पता नहीं कोई कचरा कोई शापर ना वो फंस गया था। ठीक है, अब देखो स्पीड के साथ तो दोस्तों ये ना अब हम ना ये लेक व्यू पॉइंट से ना रवाना हो रहे हैं। तो सोचा आपको ना ये शाम का नाइट का व्यू दिखा दें। ठीक है, देख ले काफ़ी ना ये झूले लगे हुए हैं। ठीक है, ये देखें लिखा हुआ है मौज मेला। ये किश्ती है पायरेट वाली, ये व्हील है। ठीक है ना, और भी काफ़ी झूले हैं, पीछे भी थे। मौज मेला। तो दोस्तों हम ना करते हैं इस व्लॉग का इधर ही एंड। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये व्यू पॉइंट पसंद आया होगा, लेक व्यू पॉइंट। आपने ज़रूर लाइक करना है, कमेंट करना है और इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी एक नए व्लॉग के साथ। ठीक है, फिर अल्लाह हाफिज़।